आज राजस्थान उदयपुर जिले में गांव कदमाल जोरदार तूफान के साथ बारिश हुआ और तूफान की वजह से काफी पेड़ पौधे गिर, जिसकी वजह से गांव कदमाल के साथ साथ आजू बाजू के गांव के भी बिजली बंद रही। देखते रहिए स्टार नेटवर्क। कैमरामैन गहरीलाल दर्जी। जय हिंद। ताज़ा खबर देखने के लिए देखते रहे स्टार न्यूज नेटवर्क। जय हिंद, जय भारत।